চলছে পবিত্র রমজান মাস এই মাস মুসলিম ধর্মপ্রাণ মানুষের জন্য খুবই গুরুত্বপূর্ণ সারাদিন রোজা রেখে বিকেলে ইফতারের মাধ্যমে রোজা ভাঙেন রোজাদারেরা প্রতিদিন বিকেলে বিভিন্ন জায়গায় আয়োজিত হচ্ছে দাওয়াতে ইফতার রবিবার বিশিষ্ট সমাজসেবী আজগার হোসেনের উদ্যোগে ফিনিক্স গ্রুপের এমডি গোলাম মোসরাফের পরিচালনায় রমজান মাস উপলক্ষে আয়োজিত হলো দাওয়াতে ইফতার এদিন প্রায় ছশোর বেশি মানুষ জাতি ধর্ম নির্বিশেষে সামিল হন এই ইফতারে তাদের সঙ্গে এদিন সামিল হতে দেখা গেল সমাজের বিশিষ্ট জনেদের এদিন তারা জানান মুখ্যমন্ত্রী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় সর্বদা বলেছেন ধর্ম যার যার উৎসব সবার সেই বার্তাকে সামনে রেখেই পবিত্র রমজান মাস উপলক্ষে আয়োজিত ইফতার তারা সকলেই সামিল হয়েছেন সম্প্রীতির এই মেলবন্ধনই বাংলার ঐক্যকে আরও মজবুত করবে বলে মত তাদের আজগার হোসেন ও গোলাম মুশরাফদের এখানে উদ্যোগকে সাধুবাদ জানিয়েছেন সকলে দেখি হর সাল তো তো হর সালই और हम क्या ऊपर वाला अच्छा करा दे तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे पर हम चाहते हैं इससे और अच्छा हो खिदिर खदिर हमारे साथ है और हम चाहते हैं कि इस अवतार पार्टी में सभी जो छोटे बड़े जो भी आज मेरे अवतार पार्टी उनका बहुत बहुत शुक्रिया कि इस अवतार पार्टी में इतना बड़ा हिस्सा लिया आप लोग और मैं सभी खिदिर खिदिरम से कहना चाहूँगा कि अवतार पार्टी जहाँ कहीं भी हो अवतार पार्टी में जाना चाहिए इसलिए कि इंसान को पता लगे कि मुसलमान का कॉम भी एक ऐसा कॉम है जो हर इंसान को लेके चलता है इस ये नहीं कि हम लोग अपने ही हम लोग अपने आप को देखते हैं हम लोग चाहते हैं कि हिंदुस्तान में जो भी जो अभी चल रहा हालात उस हालात से हम लोग चाहते हैं कि सभी भाई निकले और सभी सब मिलजुल करके हर पर्व को जिस तरह भी ईद आ रहा अब कुछ दिन बाद रामनवमी आएगा तो हम लोग जिस तरह ईद मनाएंगे उस तरह रामनवमी मनाएंगे क्योंकि हम लोग चाहेंगे नहीं किसी भाई को किसी से तकलीफ हो क्योंकि हर मुसीबत में अगर एक इंसान इंसान के पीछे खड़ा होता है इसी का नाम है इंसानियत और मोहब्बत में अगर कोई इंसान रामनवमी मनाता है अवतार पार्टी मनाता है ईद मनाता बकरीद मनाता ये अपना मोहब्बत है और कोई देखिए राम इतना बड़ा जुलूस निकले मुसलमान बोले पानी लेके जूस लेके सब लोग खड़ा है क्योंकि स्वागत करना इंसान का फर्ज बनता है और हम चाहेंगे स्वागत के इंसान का मोहब्बत है और दिन के लिए अर, लिए मैं और अभी ईद मुबारक का सबको ईद मुबारकबाद देता हूँ उसका सत्रह तारीख का नौ रामनवमी उसका भी मुबारकबाद देता हूँ क्योंकि हम लोग चाहेंगे जिस तरह ईद भी हम लोग जिस तरह भाईचारे मगर क्या करें फलस्तीन में इतना कुछ हो रहा है उसके लिए हम लोग परब खुशहाली से नहीं मना पा रहे हम लोग चाहते कि फलस्तनी के आवाम भी खुश रहे हिंदुस्तान और, और जब भी सभी जगह आवाम हर तरह से खुश रहेंगे तो परब हर इंसान खुशी से मनाएगा नहीं तो इंसान किस तरह मनाएगा परब परब मन में अगर इंसान का दुख रहे घर में मुसीबत में एक भाई अगर अपने घर के बगल में पड़ा हुआ है तो वो खुशी का किसी का जाए नहीं इसलिए अपने से पहले बाहर बगल वालों को के केयर करोगे तो उसके खुशी अपना खुशी बनेगा बहुत से ऐसा गरीब है चाहूंगा जो भी भाई हो हम या कोई भाई गरीब अगर घर के बगल में कोई भी भाई हो जिसके लगता है कि गरीब अगर हम कपड़ा पहनते हैं अगर हमसे नहीं कुछ भाई थोड़ा बहुत उसको हेल्प करें कि उसका भी परब दिल खुशी से हो कि एक इंसान का फर्ज होता है एक इंसान का कर, ये नहीं कि आप जकत किसी और को दे रहा घर में एक बगल में गरीब बैठा हो नहीं मेरा फर्ज बनता है पहले जकत बगल तो बार में आप अगर उमरा हज में जा रहे हैं आपके घर के बगल में एक गरीब लड़की का शादी है पहले उसको पूरा कर दो का पूरा आपको मिल प्रेंगे ये, प्रेंगे होता, ये होता है ये होता है इंसानियत आप अपना दिखाने के लिए उम्र में हज में चले गए कि हम यह करें नहीं ऊपर वाला बोलता है मैं आपके घर में बगल में तकलीफ किसी को भी हो वो तकलीफ पहले आप दूर करिए तब किसी को अपना खुशी खुशी तो इंसान हर हाँ टाइम मना सकता है मगर गरीब का जो बगल में खुशी कोई गरीब बगल में आपको अवतार नहीं किया बैठा हुआ और आप दो सौ अवतारी कर रहे वो अबतारी काम करना কিল যে আজ আছে উনি এফতারির ইন্তজাম করলো এফতারি নিমন্ত্রণ আন্ত অনেক সুন্দর অনেক ভালোভাবে হচ্ছে অনেকগুলো অফিসারও এসছে ওর অনেকগুলো লোকরা এফতারিতে দাওতে নিমন্ত্রণায় সবাই এসছে ওনাদের সবে ধন্যবাদ যে আমার রাজগার ভাই আছে ওনারকে অনেক শুক্রিয়া আদা কি উনি এনাম ইনতেজাম করেছে কোনো কষ্ট না কিছু মনে দেওয়াল না অমদ খুব শান্তি মতনফতার পার্টি দাওয়াত হইছে আলহামদুলিল্লাহ সবাইকে আপনাদের আলহামদুলিল্লাহ শুকরিয়া জাযাক আল্লাহ থ্যাঙ্ক ইউ ব্যুরো রিপোর্ট চ্যানেল 10